आप लोगों को तो पता ही है कि ज़्यादातर पेंटिंग ब्रश या पेन से किया जाता है, पर क्या आपने कभी टाइपराइटर से पेंट करने की सोचा? जी हाँ दोस्तों, बेंगलुरु में रहने वाले गुरुमूर्ति टाइपराइटर से पेंट करते हैं। पहले वो नेचुरल ब्रश पेन से ही पेंट किया करते थे। बाद में उन्हें एक आइडिया आया कि क्यों ना टाइपराइटर से पेंटिंग ट्राई किया जाए। बट ये काम उतना भी आसान नहीं था, क्योंकि कोई भी गलती हो जाए तो टाइपराइटर में बैक स्पेस नहीं होता इरेज के लिए, तो उसे फिर से शुरू करना होता था। अभी तक 350 से भी ज़्यादा ऐसे पेंटिंग बना चुके हैं और अब उनके टारगेट है कि अपने नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज करना।